नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल घर पर पाठशाला में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी को पता है कि BRO जो गरीब पुणे के अंदर 778 पोस्ट के जो फॉर्म अप्लाई हुए थे, उनके एडमिट कार्ड इलेक्ट्रीशियन वालों के, ड्राइवर वालों के आ चुके हैं। कुक वालों के एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आए हैं और काफ़ी कैंडिडेट ने कुक के लिए अप्लाई किया था और काफ़ी कैंडिडेट इस के एडमिट कार्ड आने का वेट कर रहे हैं। और इसके रिगार्डिंग काफ़ी मेरे पास कमेंट भी आ रहे हैं कि कब आ रहे हैं। और इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि 1 वीक में शायद आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, लेकिन अभी तक एडमिट कार्ड आपके नहीं आए हैं। तो मैं इसका ये बता देता हूँ कि इसके एडमिट कार्ड आने की संभावना इस मंथ के लास्ट तक है। या तो आपके ड्राइवर वालों के OBC के एडमिट कार्ड आ सकते हैं या फिर कुक के एडमिट कार्ड वो डाल सकते हैं। और किन कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आ सकते हैं, कट ऑफ कितनी जा सकती है, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई हुई है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि मैंने वहाँ पे जो पिछली बार कट ऑफ गई थी कुक के लिए, किन कैंडिडेट को बुलाया गया था, उसके बारे में उसकी पूरी डिटेल वहाँ पे लिस्ट दे रखी है। तो काफ़ी कैंडिडेट के कमेंट आ रहे थे कि मेरे पास सर मैंने एक्सपीरियंस साथ में नहीं लगाया, क्या मेरा एडमिट कार्ड आ सकता है। तो मैंने पहले वीडियो में बताया था कि इसके साथ एक्सपीरियंस मांग रखा था, लेकिन मैं गलत था। मैंने उस एडवर्टाइजमेंट को दोबारा रीड किया है और उससे डिटेल काफ़ी सारी मुझे मिली है, जिससे मैं आज इस वीडियो में बता रहा हूँ कि क्या कुछ वहाँ डिटेल में था और क्या कुछ नहीं था और क्या मिस्टेक थी उसके बारे में। और मैं उन सभी कैंडिडेट से प्रार्थना करता हूं कि जिन्होंने इससे पहले वाली भर्ती में भाग लिया था और वे हमें इस चैनल के माध्यम से मुझे बता सकते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम है वो कैसा होता है, और अपने एक्सपीरियंस को बता सकते हैं कि किस रिगार्डिंग कैसे क्वेश्चन हमसे पूछे जा रहे थे पिछली बार, जिससे कि उनके साथी लोगों को भी फ़ायदा हो और उन्हें भी फ़ायदा हो, कि जिससे वो अपनी कमी को दूर कर सकें। तो मैं अभी आपको BRO की ऑफिशियल वेबसाइट पे दिखा देता हूँ कि जहाँ पे कुछ भी अभी तो हलचल नहीं है। एडवर्टाइजमेंट नंबर जो नई भर्ती निकली हुई थी 3/2019, उसका एडवर्टाइजमेंट आपको यहाँ पे व्हाट्सएप में दिख रहा होगा। और जो नई भर्ती निकली हुई थी उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, जो 554 भर्ती निकली हुई थी, वहाँ पे भी आप उसको देख सकते हैं। तो अभी तो इस वेबसाइट पे कुछ भी अपडेट जैसा कि नहीं हुआ है। और मैं आपको एक्सपीरियंस वाला डाउट मैं आपका अब क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि मैंने जो डिटेल है एडवर्टाइजमेंट की दोबारा से रीड किया है। तो अब आप देख सकते हैं कि क्वालिफिकेशन एंड पे स्केल एंड एज लिमिट। ड्राइवर जो मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ऑर्डिनरी ग्रेड के जो ड्राइवर थे, उसमें 18-27 साल आपकी एज रही थी। मैट्रिकुलेशन आपका था और हैवी लाइसेंस इसके अंदर मांग रखा था। और ड्राइवर वाले में कोई भी एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं था, एक्सपीरियंस की उसमें ज़रूरत नहीं थी। ये क्वालिफ़िकेशन यहाँ पर ड्राइवर के लिए दे रखी है, ठीक है। और फिर मैं आपको दूसरी पोस्ट की बात बता दूँ, इलेक्ट्रीशियन वालों की 18-27 साल थी मैट्रिकुलेशन। तो इलेक्ट्रीशियन वाले के कारण मुझे काफ़ी डाउट हुआ और काफ़ी बच्चों को भी इसके बारे में डाउट हुआ, क्योंकि इसमें मैट्रिकुलेशन और प्रोसेसिंग ऑटो इलेक्ट्रीशियन फॉर्म ITI और आपका 1 ईयर एक्सपीरियंस एज ए इलेक्ट्रीशियन। तो इलेक्ट्रीशियन में आपका एक्सपीरियंस मांग रखा था, जिसके कारण काफ़ी कैंडिडेट को डाउट हुआ था। और मैं इसका कुक का आपको बता देता हूँ कि कुक में आपका ये व्हीकल मैकेनिक के लिए था। व्हीकल मैकेनिक के लिए 18-27 साल एज थी मैट्रिकुलेशन। और व्हीकल मैकेनिक इन मोटर व्हीकल और डीजल हीट मैकेनिक के लिए इसमें ITI मांग रखी थी। मल्टी स्किल्ड वर्कर कुक के लिए 18 से 25 साल एज थी आपकी। और इसमें इसके बारे में बताया था कि आपको मैट्रिकुलेशन रिकॉग्नाइज आपको बोर्ड से होनी चाहिए। शुड हैव क्वालिफाइड प्रोफेंसी टेस्ट ट्रेड कंडक्ट बाई बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, कि आपको जो भी आपका टेस्ट लिया जाएगा, प्रोफेंसी टेस्ट, PST टेस्ट,
बॉर्डर रोड ग्रेजुएशन के द्वारा, उसमें आपको क्वालिफाई होना होगा और शुड हैव क्वालिफाई फिजिकल टेस्ट, आपको जो फिजिकल टेस्ट करना होगा, और शुड हैव मीट फिजिकल एंड मेडिकल स्टैंडर्ड एज बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड लिया जाएगा बीआरओ के द्वारा वो आपका आवश्यक है होना चाहिए। तो यानी कि कुक के अंदर कोई भी एक्सपीरियंस मांग नहीं रखा था। जिन भी कैंडिडेट ने एक्सपीरियंस साथ में नहीं लगाया है उनको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, उनका एडमिट कार्ड आएगा। अगर वो उनके मार्क्स जो हैं, जो कट ऑफ लगेगी एडमिट कार्ड के लिए, उससे अधिक है तो उनका एडमिट कार्ड ज़रूर आएगा। तो इस रिगार्डिंग काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे। हाँ, जिस कैंडिडेट के 80% से ऊपर नंबर हैं 10वीं क्लास के लिए, तो उनका एडमिट कार्ड 100% आएगा। तो वे अपने तैयारी अच्छे से रखें, उनमें कोई दिक्कत नहीं है। 80 से नीचे वाले कैंडिडेट के लिए अभी तक सस्पेंस में है, क्योंकि उनको वेट करना पड़ेगा कि कट ऑफ क्या लगती है इसके बारे में। और मैं आपको कुक के ट्रेड टेस्ट के बारे में बता दूं तो उन्होंने दे रखा है कुक के, अगर फिजिकल और स्टैंडर्ड उसके बारे में आपको मैं बताऊं तो आपको 1 मील रन यानी कि 1600 मीटर आपको 10 मिनट में क्वालिफाई करना है। चॉपिंग एंड कटिंग ऑफ वेजिटेबल, सब्जी को काटना। स्पाइसेस यानी कि मसाले, आइडेंटिफिकेशन यानी कि आपको मसालों की पहचान होनी चाहिए। नॉलेज ऑफ क्लीनिंग प्लेस, वर्किंग प्लेस, फिनिशिंग, गार्निंग एंड फ्लोरिंग ऑफ फूड, यानी कि आपको आटा वगैरह की सभी वस्तुएं बनानी आनी चाहिए, वहाँ पे क्लीनिंग कैसे होती है सब कुछ। वेजिटेबल डिशेज, नॉन वेजिटेबल डिशेज, स्वीट डिश, वॉशिंग एंड क्लीनिंग, यानी कि आपका ये सब कुछ रिटन एग्ज़ाम जो होगा आपका, उसमें आपका जनरल नॉलेज और आपका जो खाना बनाने संबंधी आपके क्वेश्चन भी इस रिटन एग्ज़ाम में आएंगे, जो 100% का होगा, 100 मार्क्स का होगा। और जो आपका जो प्रैक्टिकल टेस्ट होगा वो 30 मार्क्स का होगा, और वो आपको केवल क्वालिफाई करना है, 30 मार्क्स का है। वो प्रैक्टिकल टेस्ट रीड टू क्वालिफाई फॉर रिटन एग्जाम में 40% मार्क्स आपको इसकी क्वालिफाई करने के लिए आवश्यक होंगे। तो ये आपका प्रैक्टिकल टेस्ट और इसमें रिटन एग्ज़ाम के बारे में बताया था। तो दोस्तों, मैं उन सभी भाइयों से, उनसे सभी कैंडिडेट से फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने इससे पहले वाली भर्ती में भाग लिया था, जो फाइनल लिस्ट में रह गए थे या जो मेडिकल तक नहीं पहुंच पाए, रिटन एग्ज़ाम में रह गए, तो वे मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएं कि पहले वाले में क्या कुछ आया था एग्ज़ाम में, या उनके पास क्वेश्चन पेपर हैं तो वो मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर मैं इसमें दे दूँगा, वहाँ पे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ भी मुझे बता सकते हैं सेंड करके। और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आपको कुछ पता है तो अपनी बातों को शेयर करें, जिससे कि और भी फ्रेंड का किसी का बेनिफिट होता है। ठीक है, इसमें कोई वो नहीं है बात। तो धन्यवाद दोस्तों। काफ़ी बच्चों कमेंट आ रहे थे, डाउट था, उन सभी का डाउट क्लियर कर दिया है। अब इसके बारे में कोई डरने की ज़रूरत नहीं है एक्सपीरियंस के बारे में। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। आपकी सहयोग से ऐसे ही वीडियो यूट्यूब पे चलता रहे। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, जिन्होंने भी, आप सभी ने व्हाट्सएप ग्रुप बना रखे हैं, जिसमें भी आप बीआरओ संबंधी भर्तियों के ग्रुप आपने बना रखे हैं या आपके कॉन्टैक्ट में दोस्त हैं, उन सभी को वीडियो शेयर ज़रूर करें। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।